बेटे प्रिंसिपल ऑफिस के बाहर कैसे खड़ा तू? सर वो मेरी फीस जमा ना आना तो प्रिंसिपल सर ने बाहर निकाल दिया। अरे तो बेटे हाइप स्टार ऐप पे वीडियो बनाना, वीडियो बना के फ्लेम्स कमा, फ्लेम्स कमाने के बाद उन्हें कैश में कन्वर्ट कर ले, कैश में कन्वर्ट करने के बाद तुझे पता ही है क्या करना है, अपनी फीस जमा कर दे। अरे सर ये तो आपने बहुत अच्छी ऐप बता दी मुझे, घर जाते ही डाउनलोड करूंगा हाइप स्टार ऐप। बेटे वीडियो बनाओ पैसे कमाओ। ठीक है सर। भाई नाजिम स्कूल के बच्चे बड़े फेमस हो रहे हैं यार। वो ना है प्रिया प्रकाश बैरियर, यहाँ से उनने भौएं उठाई और भाई सब ट्रेंडिंग में चल रही है। इंस्टाग्राम पे 5 मिलियन फॉलोअर्स हो गए यार उसके। हम भी फेमस होंगे। अबे तुम यहाँ पड़े हो, तुम तो स्टार हो गए, तुम्हारी तो वीडियो ट्रेंडिंग फर्स्ट पे चल रही है। क्या बात कर रही है? राउंड ट्वेल्व को सब्सक्राइब तो कर दे। अरे घंटी कौन बजागा? नाजिम आओ ट्रेंडिंग खोलो। अबे जैन तेरे फॉलोवर बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं। वो कुछ आग मुंह तो नहीं, तेरे फॉलोवर्स 17 हो गए, 34 थे, घट रहे और अब 15 बचे। सालों काम पूरा नहीं करते। सर कर लूंगा सर। अबे करेगा कब? कॉपी ना बनाई इतना सर बना लूंगा। अबे तूने कोर्स ही ना लिया मुर्गा। अबे वीडियो बना रही है हमारी। साले ट्रेंडिंग में से क्या हटेगी है? सालों ट्रेंडिंग छोड़ो, सर कॉपी चेक कर रहे हैं, मुर्गा बना रहे हैं। सर मुर्गा बना रहे हो, बताया नहीं। इसमें कर दो थोड़ा सा, और ये घर के लिए। बता नहीं रहे हो सर जरा भी। और सर रोटी रुमाली है या तंदूरी? और खाओगे मुर्गा? अरे सर हम होम साइंस वाले हैं। सर वो हमारा होम साइंस का पेपर आ गया ना, तो तैयारी करने में लगूंगा कि मुर्गा कैसे बनता, पूछना नाम है अपना सर होम साइंस के बच्चे हैं हम। सालो तुम्हारा क्लास टीचर हूं मैं, और तुम सालो मैथ के बच्चे हो। ये पूरी क्लास ही फेल है। एक होते हैं फेल, एक होते हैं महाफेल। गुल्लक में 10 रुपए पड़े। ये तो कुछ मैच न हुआ। आजा फिर मैचिंग कर ले। सर सेटिंग तो गई डेट पे, और ये तो ये है। कर दी सर, और उधर वाली कल करूंगा। मुझे चूतिया समझ रही है तुम? चल मुझे समझा तो ठीक था। ये लूडो है, लूडो, लोड़ू नहीं है। दौड़ू मैं तो लूडो खेलने कह रही है तेरे साथ। साले तू पिटवाना चाहता ना मैं हमेशा, हर बार पिटवा रहा, कभी वीडियो बनवा रहा, कभी मुर्गे पे पिटवा रहा। तुझसे साले जिंदगी भर ना बोलूं मैं। अबे जा, तुझसे भी ना बोलूंगा कभी। अबे ओ साले तमीज में रह के बात कर, इससे जानवर बना दूंगा। साले चुगलीखोर, हर मास्टर से हमारी लगावे। आज के बाद बात मत कर ली हमसे। और सालों लड़ो मत, अगली क्लास संजय सर की है। काम किस किस का पूरा? तू खड़ा हो जा। खड़ा हो। काम पूरा तेरा? हाँ। कल का? कल का भी। कल को जा दूंगा। हैं? कल दोगे तो करूंगा ना। मुझोरी करिया मुझसे। किस टॉपिक पे पढ़ाऊं, सॉरी किस टॉपिक पे फेरूं? आपको अबे कल क्यों ना आया? सर दादी मर गई। दादी पिछले साल खत्म हो गई तेरी। वो चचा मर गए। चचा ना आया तेरे? सर संजय सर मर गए। संजय सर बड़े सही आदमी थे, बड़ा कम मारते थे बच्चों को। संजय सर अब कौन प्यार करेगा बच्चों से? संजय सर पानी। अब किस बात पे मारूं? जी प्रिंसिपल सर।
आया? संजय सर नहीं आ रहे हैं अभी, अब उनकी क्लास मैं लूंगा, 5 मिनट में आता हूँ। आज की पार्टी मेरी तरफ से संजय आया ना आज, तो आज की पार्टी मेरी तरफ से डम डम डिगा डिगा, डम डम डिगा डिगा, डम डम डिगा डिगा, संजय ना आया, डम डम डिगा डिगा, डम डम डिगा डिगा, डम डम डिगा डिगा। बच्चों, आज मैं तुम्हें हिस्ट्री में अकबर का चैप्टर पढ़ाऊंगा। इंतजाम करो नाजिम, कल तकिया नहीं था मेरा, आज लाया हूँ। अकबर एक बहुत शक्तिशाली बादशाह था। उसका जन्म बहुत पहले हुआ था। उसकी बर्थडे पार्टी में हनी सिंह ने बहुत अच्छा गाना गाया था और गाने के शब्द कुछ इस तरह थे, बेबी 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 ओ बेबी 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 ओ बेबी का है बर्थडे बेस्ट। अकबर की बर्थडे पार्टी में बहुत अच्छे मोमोज बने थे। इसी को देखते हुए अकबर ने बावर्ची को एक जोड़ी प्यूमा के जूते व 2 मुफ्ती की जींस गिफ्ट करी थी। उसके अगले दिन जब बीरबल अपनी बाइक पल्सर पर बैठा हुआ जा रहा था तो उसकी बाइक का क्लच टूट गया था। इसी बीच अकबर और बीरबल की मुलाकात हुई थी। तो बच्चों बताओ, अकबर कौन था? ऋतिक रोशन। और जोधाबाई कौन थी? सेटिंग ही ऋतिक रोशन की। इतिहास कमजोर थोड़ी, और सुन लो, उससे पहले सलमान भाईजान की। साले स्कूल में फोन चला रहा, संजय को पता चल गई तो नीरव मारेगा, मारते मारते कमलेश बना देगा तेरे। अब मेरा कद्दू डर है संजय से, संजय जैसे 6 को मारूंगा। कौन है संजय? संजय के अब्बा से भी ना डरूं मैं। भाई साहब क्या बात करे संजय, मुझे बाबली गांड है वो मेरे आगे। कौन है संजय? है कौन? संजय, पूरे स्कूल में संजय संजय संजय। मजा ना आ रही है इसमें, दूसरी लगा। अभी वो वाली वीडियो भरवाई ना है मैंने, चिप भरवाने भेजी है, भर जाएंगी तो देख लिए तू भी। सही है, आजा चल। बेटे एग्जाम में एक क्वेश्चन आगा कि बीरबल की पल्सर का कितना माइलेज था, तो 42 किलोमीटर लगा देना। एवरेज उसका 42 था। संजय नहीं, संजय नहीं, संजय मैं टीचर हूँ। संजय मैंने तुझे ही पढ़ाया। संजय, संजय सबसे सीनियर टीचर हूँ। संजय प्रिंसिपल। सर इतने शांत कैसे हैं आप आज? बेटे आज तुम्हारे स्कूल का लास्ट डे है। तुम में से कुछ कॉलेज चले जाओगे कल, कुछ बिजनेस में लग जाओगे, कुछ नए फ्रेंड्स बना लोगे, कुछ नहीं बनाओगे। पर बेटा जो स्कूल में दोस्त बन गए ना तुम्हारे, वो तुम कभी नहीं बना पाओगे। किसका टिफिन छीनोगे कल? किससे लड़ाई करोगे? बेटा इतना बिजी हो जाओगे ना अपनी लाइफ में कि एक दूसरे की शक्ल देखने के लिए तरस जाओगे। तो मैं यही कहूँगा कि यहाँ पे जो एंजॉय करा है तुमने, उसे यादों की तरह ले जाओ, और जो गलतियाँ हुई हैं उन्हें यहाँ पे गले मिल गए एक दूसरे से सॉरी बोल के छोड़ जाओ।
बाकी सबको ऑल द बेस्ट, खूब तरक्की करो अपनी ज़िंदगी में। गले नहीं मिलेगा मुझसे। और जैन से नहीं मिलेगा, वो ही मुझसे नहीं मिलना चाहता। एक बार आवाज तो लगा के देख। हेलो गाइस यार वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हर जगह शेयर करना भाई। हिला दो शेयर करके, और यार वीडियो पसंद आ रही है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, दबा दो लाल बटन को, दबाओ इस बटन को यार, लाल बटन जो है। और गाइस हाइप स्टार ऐप डाउनलोड करो, वीडियो बनाओ उस पे यार, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।